ये आया पार्सल है, तो इसको अभी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये S9 अपग्रेडेड मॉडल आया है, तो इसको देखते हैं, खोलते हैं, अनबॉक्सिंग करते हैं। ये पार्सल आया था। ये अपग्रेडेड मॉडल है। ये कॉपर लगाया है, ये कॉपर लग भी दिए हैं साथ में। ये दोनों माइनर्स आ गए हैं। अपग्रेडेड मॉडल है ये फोन दिया है सेफ्टी के लिए, कुछ हिले डुले ना। ये दोनों साथ में माइनर एक दोनों अटैच कर दिया है। तो यही है S9 का। ये देखते हैं ये क्यों ये कैसे दोनों से हटाए हैं। अच्छा, ये दोनों ट्रैक पे है। ये दोनों S9 आ गए। ये लक्स देख लीजिए अपग्रेडेड है। जैसे इसमें 2 वे है, तो इसमें भी आप अपडेट करके चल जा सकते हैं। इसमें भी है, जिस किसी को भी प्रॉब्लम हो या अपग्रेड कराना हो तो कांटेक्ट कर लीजिएगा। ये S9 है, 14 टेराहर्ट्ज की है, बिट्समैन की। ये भी सेम है। ये दोनों माइनर्स अगर आप लोगों को चाहिए तो कांटेक्ट कर लीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में कर दूंगा। तो मैं इसको भी चला करके आपको दिखाता हूँ। एक्चुअली इसका पावर सप्लाई है नहीं। कल मैं इसका लक्स बनाऊंगा, तो आपको मैं लक्स बनाते हुए दिखा दूंगा कैसे लक्स बनाया जाता है। ठीक है, अब इसका मैं लक्स बनाऊंगा, तो ये कल मैं इसका लक्स बनाऊंगा। तो ये अभी आया है, तो इसको ऐड कर दूंगा। तो आप चलिए लक्स बना। देखिए दोस्तों, ऐसे क्रिम्पिंग किया जाता है टूल को। पहले अंदर वायर सोल्ड करके फिर से ऊपर क्रिम्प करके फिर ऊपर से सोल्ड किया जाता है। आप देख सकते हैं मैंने ये भी ऐसे किया है। और उसके बाद PVC लगाइए या प्लास्टिक टेप लगा दीजिए। देख लीजिए आप, मैं सोल्डिंग कर चुका हूँ इसको पूरा क्रिम्प करके। और ये नए वर्जन का S9 है, लेटेस्ट वर्जन है। अब इसमें दोनों कनेक्टर्स आते हैं। जैसे कि ये जल जाते हैं तो लोग फिर चेंज कराते हैं, तो इसीलिए ये नए वर्जन का है। इसका एक प्लग टूट गया है अभी आने में पार्सल में। ये अभी मैं इसको सोल्ड करूँगा। ये टूट चुका है। ये एक पीस ये टूट गया है, इसी को मैं सोल्ड करूँगा। और एक ये मशीन चल रहा है मेरा, आप देख सकते हैं S9 चल रहा है मशीन मेरा। इसको भी मैंने क्रिम्पिंग किया है उसी तरह, पहले सोल्ड करके फिर क्रिम्प किया जाता है। और ये बिटकॉइन का पावर सप्लाई है, मैंने 2 वोल्ट से। ये देखिए एक लोकल पावर सप्लाई का मैं यूज़ कर रहा हूँ अभी। एक पावर सप्लाई मेरा कम है, देखिए इसको भी मैंने सेम किया है। इस चैनल में बने रहिए, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। ये आप देख लीजिए, इस चैनल में बने रहिएगा, फिर मिलते हैं नए वीडियो में कुछ नई अनबॉक्सिंग के साथ। कुछ नई अनबॉक्सिंग, कुछ नई मशीनों के साथ।